शहरों में रहने वाले हम आम से कुत्ते हैं। कोई हमें स्ट्रीट डॉग बोलता है तो कोई आवारा कुत्ते। वैसे किसी से कोई शिकायत नहीं है हमें, मस्त रहते हैं अपने में। लेकिन कभी ना ये मन उदास सा हो जाता है, क्योंकि कभी खाना नहीं मिल पाता तो कभी पानी नसीब नहीं होता। वैसे कुछ अच्छे लोग भी हैं जो हम जैसों का ख्याल रखते हैं, लेकिन बुरों की भी कोई कमी नहीं है यहाँ। अब शायद ही तुम जानते हो, लेकिन हर साल इन बुरे लोगों की वजह से हम जैसे 10 लाख से भी ज्यादा मारे जाते हैं। और ये सिर्फ हमारी कहानी नहीं है, ये हर उस जीव की कहानी है जो बोल नहीं सकता। इसीलिए हो सके तो